Hello Friends, Welcome to Literary Love चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें साथ ही अब आप हमें फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Emily Dickinson की एक फेमस पोयम के बारे में जिसका नाम है Because I Could Not Stop For Death ये Emily Dickinson की Most Celebrated Poem भी मानी जाती है इसे 1863 में लिखा गया था ये पोयम 24 lines की है जो 6 quad trains में बाती गई है इस पोयम की theme है Death, Immortality and Eternity Friends, इस पोयम में death को personify किया गया है उसे एक gentleman माना गया है और वो poetess के साथ एक ride पर जाता है एक यात्रा पर अपने carriage में ये ride life की journey है जो कई phases से गुजरती है और poet की grave पर आकर वो खत्म होती है Friends, Emily Dickinson एक American poet थी जिनका जन्म हुआ था 10 December 1830 को और उनकी death हुई थी 15 May 1886 में उनकी poems में death और immortality के themes यूज किये जाते है उन्होंने अपनी पूरी lifetime में 1775 poems लिखी है और ये सारी poems बहुत खास है इसलिए भी क्योंकि उन्होंने उन poems का कोई title नहीं दिया उनकी जो first line है वही उनकी title की तरह यूज होती है उनकी famous poems में ये सभी शामिल है तो चलिए friends अब poem पर आते हैं और इसे line by line read कर समझने की कोशिश करते हैं Because I could not stop for death यानि क्योंकि मैं मौत के लिए नहीं रुक पाई मैंने उसका इंतिजार नहीं किया He kindly stopped for me तो वो ही मेरे लिए रुक गए यानि मौत ही मुझे लेने आ गया The carriage held but just ourselves यानि मैं उसके carriage में उसकी बग्गी में चड़ी जिसमें सिर्फ हम दोनों के लिए जगह थी मेरे और मौत के लिए and immortality और साथ ही immortality के लिए बस इतने ही लोग उस carriage में बैठ सकते थे We slowly drove, he knew no haste यानि हम धीरे धीरे जा रहे थे क्योंकि मौत को कोई जल्दी नहीं थी and I had put away मेरा काम और मेरा आराम या मेरी सुविधाएं मैंने इन्हें पीछे छोड़ दिया था for his civility death के civilized nature के कारण क्योंकि death मुझे खुद लेने आया था एक civilized nature है ये इसलिए मैंने उसके लिए अपने सभी आराम को अपने काम को पीछे छोड़ दिया था we passed the school where children strove at recess in the ring यानि हम एक स्कूल के आगे से गुजरे जहां recess में break में बच्चे एक circle बना कर खेल रहे थे we passed the fields of gazing grain और हम एक कुछ खेतों से गुजरे जहां grain सुग रहे थे और वो ऐसे लग रहे थे मानो हमें घूर रहे हूँ gazing का मतलब होता है घूर ना we passed the setting sun और हम सूरज के सामने से भी गुजरे जब वो डूब रहा था इतनी चीजों के आगे से उनके सामने से हम गुजरे और rather he passed us या ही sun के लिए यूज हुआ है यानि poet कह रहे हैं कि हम sun के आगे से गुजरे थे या हो सकता है sun ही हमारे आगे से गुजरा होगा और जब सूरज ने ऐसा किया तो जो ओस बनने लगी वो ठंडी थी और यूं हिल रही थी मानो वो काप रही हो for only gosammer my gown क्योंकि मैंने जो gown पहना था वो बहुत पतला था my tippet only tool friends tippet होता है एक तरह का scarf तो poet कहती है कि जो मेरा scarf था वो बहुत हलका था यानि मुझे उन कपड़ों में भी ठंड लग रही थी we paused before a house that seemed यानि हम एक घर के सामने रुके जो ऐसा लग रहा था मानो वो a swelling of the ground कि वो घर जमीन में थोड़ा दबा हुआ है friend swelling का मतलब होता है सूजा वा होना तो वो घर देखकर ऐसा ही लग रहा था मानो जमीन वहां पर सूज गई हो वो कोई दफनाने की जगा थी the roof was scarcely visible यानि उस घर की जो रूफ थी जो छट थी वो ठीक से दिखाई भी नहीं दे रही थी the cornice in the ground friends cornice का मतलब होता है ceiling तो जो उसकी ceiling थी वो जमीन में धसी हुई थी since then just centuries यानि उस दिन के बाद कई centuries, कई सधियां बीच चुकी है and yet feels shorter than the day मगर फिर भी ऐसा लगता है मानो एक ही दिन से भी कम समय हुआ है I first surmise the horse's heads where toward eternity यानि उस दिन से जब मैंने ये जाना कि जो बग़ी के घोड़े हैं उनके सिर eternity के तरफ मोड़े हुए है death की ये जो बग़ी है ये मुझे eternity के रास्ते पर ले जा रही है Friends यहाँ पर ये poem खत्म होती है इस poem में जहां एक तरफ death को personify किया गया है वही life की जो different phases है उन्हें भी describe किया गया है साथ ही poet ये भी बताती है कि death का रास्ता जिंदगी का खत्मा नहीं है बलकि एक अलग ही तरह की eternity है तो Friends ये थी Emily Dickinson की poem Because I Could Not Stop For Death